अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये टाटा की बस है। इसमें प्रॉब्लम है, इसकी डैम्पर पूरी वाइब्रेशन कर रही है और बोल्ट यूज़ कर रही है बार बार। तो ये टाटा मोटर से अभी इसमें आया है पार्ट्स। ये क्रैंक के और पुली के बीच में जो एसी कंप्रेसर होता है, इसमें चेंजिंग किया है। ये मक्की दे दी है, पहले मक्की नहीं थी। वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे। ये टाटा की बस है, देख सकते हैं। कुमिंस का इंजन इसमें 6.7 लीटर का। अभी हम इसमें ये पुली चेंज करेंगे वारंटी के अंदर रिप्लेस, और पुरानी पुली की भी वीडियो डालेंगे हम।